आज हम जानेंगे अमेजन रेन फॉरेस्ट के 4 दिलचस्प पक्षियों के बारे में। पहला है अमेजन किंगफिशर, जो नदियों के पास पाया जाता है और पानी में तेजी से गोता लगाकर मछली पकड़ता है। दूसरा है ब्लैक स्कीमर, इसकी चोंच का निचला हिस्सा लंबा होता है जिससे पानी की सतह को छूते हुए मछलियाँ उड़ते उड़ते पकड़ लेता है। तीसरा है गोल्डन हेडन मैनाकिन, ये छोटा लेकिन बेहद सुंदर पक्षी है जिसके सिर पर सुनहरे रंग के पंख होते हैं। और चौथा है रूफस मॉटमॉट, इसके लंबे पूंछ के पंख रैकेट के आकार होते हैं।